जब आप मनाली बस स्टैंड आओगे तो आपको इस तरह का यहाँ पे काउंटर ही मिल जाएगा, जहाँ आप अपना स्नैक्स वनैक्स ले सकते हो। इस तरह का काउंटर आपको हर जगह मिल जाएगा। जब आप चंडीगढ़ बस स्टैंड पे आते हो हर जगह आपको काउंटर मिलेगा। और ये जो काउंटर दिख रहा है यहीं से आपको मनाली की टिकट मिलेगा। तो ऐसा कुछ है यहाँ का नज़ारा। और अभी आपको हम बस भी दिखाएंगे, बस भी दिखाएंगे आपको। ये कुछ ऐसा नज़ारा है यहाँ का, देख सकते हैं आप। यहाँ पे आपको खाने के लिए भी मिल जाएगा, जैसे स्नैक्स वनैक्स जो भी है कुछ है खाने के लिए। वाशरूम भी है यहाँ पे, वाशरूम की सुविधा है। बस स्टैंड काफ़ी बड़ा है और आप देख सकते हैं ये नज़ारा कुछ ये चंडीगढ़ बस स्टैंड का है, ये नज़ारा है। अब देखते हैं हम लोग जब बस पे बैठेंगे तब आपको हम दिखाएंगे।